लहसुन भी सरसों डालेंगे, तो ये मेथी दाना डालेंगे, अरबी का सब्जी बना रहे हैं। इसके बाद हम अरबी को रखेंगे और इसको अच्छा से फ्राई करके सरसों लहसुन मिर्ची का मसाला ऐड करेंगे। छिलका हटा करके काट करके सीधे करके रखेंगे। क्या कौन ना फूला कथी में तो ऊपरे न रहने देते थे, ऊपरे बउआ दिए कौन पूछी नहीं कल है सब कहते
हेलो फ्रेंड्स, देख सकते हैं 2 सीटी इसमें लग चुका है और ये अरबी का सब्जी तैयार हो गया। इसको इसमें और खाएंगे। ये देखिए सुंदर वीडियो रेडी हो गया। तो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब भी कर दीजिए, क्योंकि ये ऐसा नया है। ओके, धन्यवाद।